एक दो तीन इले। अरे तुम दोनों को मैंने ट्रॉली में डालना बोला था, मेरे पर क्यों डाल रहे हो? अरे यार तुमने तो हम दोनों को पैर तोड़ दिया। अबे तूने डोरी क्यों खोल दी? डोरी से बांध लेता पहले। अबे सारी मूंगफली तो नीचे गिर गई। अरे यार ये तो पीछे से खुला है। चल जल्दी से ईटो दे, आज सारा काम बता देते हैं। ये ले पकड़ ईटो। अरे यार, अरे वहाँ से नहीं लाना थी, क्या कर रहा है तू? अबे ये तूने तो डेट कर दी, ये क्या कर दिया? अब मम्मी बोली कि हम आने दे आने दे आने दे। अबे यार रुक जा। अरे इसकी तो ब्रेक ही नहीं लग रही, मैं क्या करूँ?